बुध के रोज़ बेशतर सियाती मकामात पर मतला जुज़विया बरालूद रहेगा। तहां मुजफ्फराबाद, वादी नीलम, मरी, गलियात, कालाम, मालम जब्बा, नारान और कागान में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है। ताहम जुमेरात से इतवार के दौरान मुजफ्फराबाद, वादी नीलम, मरी, गलियात, कालाम, मालम जब्बा, नारान कागान, चित्राल, दीर, गिलगित, हुंजा और स्कर्दू में मतला जुज़विया बरालूद रहने के अलावा तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश की भी तवक्को। अगले चंद रोज़ के दौरान ज़ियारत और गिरदनवा में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। ताहम जुमा के रोज़ गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है।